आप सभी को नमस्ते। मेरा नाम है विशाल स्वरूप ठाकुर और आज कुछ पंक्तियाँ, कुछ पुरानी कुछ नई, एक कविता किताब से आपके सामने प्रस्तुत करूँगा। दो लम्हों में जो चीज़ें लिखी गई, अलग अलग लम्हों में, एक प्रेम और एक उसके बाद, वो दो आपके सामने। पहला, प्रेम में जो रहते लिखा जाता है अक्सर कि लगता है जीने का बहाना हो तुम, लगता है जीने का बहाना हो तुम, बरसात का कोई मौसम सुहाना हो तुम। और लैला मजनू के तो किस्से पुराने हैं, लैला मजनू के तो किस्से पुराने हैं, मेरे लफ्ज़ों में जावेद की शबाना हो तुम। लगता है जीने का बहाना हो तुम, बरसात का कोई मौसम सुहाना हो तुम, लैला मजनू के तो किस्से पुराने हैं, मेरे लफ्ज़ों में जावेद की शबाना हो तुम। और जान निसार को भेजी है मोहब्बत जिसमें, खत किसी सफ़ों का पुराना हो तुम। जान निसार को भेजी है मोहब्बत जिसमें, खत किसी सफ़ों का पुराना हो तुम। मंदिर मस्जिद मिलाए थे बच्चन ने जहाँ, मंदिर मस्जिद मिलाए थे बच्चन ने जहाँ, मोहब्बती मदिरा लिए मैखाना हो तुम। और हिंदी का ठेठ हो उर्दू की मिठास हो, हिंदी का ठेठ हो उर्दू की मिठास हो, मेरे शब्द मेरे हर हर्फ का आबुदाना हो तुम। तो एक दौर आता है कि सोशल मीडिया पर हम ढूंढ रहे होते हैं, फ़ोन का इंतज़ार कर रहे होते हैं। एक ऐसा दौर आता है कि हमें नहीं पता हम जाग रहे हैं, सो रहे हैं, हमने खाना खाया है, नहीं खाया है। भूख, प्यास, तर्पण, बेचैनी, सिसकी, आंसू, ऐसे भारी भारी शब्द हमारे कंधों पर होते हैं और हम उस बोझ को लिए चल रहे होते हैं। तो एक ऐसा ही समय था, रात के कोई 3 बज रहे होंगे, मयूर विहार मेरा घर जैसा हो गया है, तो यहीं पे मैं भटक रहा था। तो भटकते भटकते एक कविता लिखी है कि काफ़ी कुछ लिखना था, काफ़ी कुछ लिखना था, काफ़ी कुछ मिटा दिया, काफ़ी कुछ लिखना था, काफ़ी कुछ मिटा दिया, ना जाने क्या क्या लिखना था, ना जाने क्या क्या मिटा दिया। काफ़ी कुछ लिखना था, काफ़ी कुछ मिटा दिया, ना जाने क्या क्या लिखना था, ना जाने क्या क्या मिटा दिया। एक मौसम आया था, एक मौसम आया था, ना धूप ना बरखा, प्यासा था सावन और आँखों में मृग तृष्णा। आंधी एक गुजरी, तूफ़ा भी था आया, आंधी एक गुजरी, तूफ़ा भी था आया, क्या क्या था लिखना और क्या क्या मैं लिखाया। और सब तो अच्छा है, सब तो सही सही है, सब तो अच्छा है, सब तो सही सही है, चाहूँ मैं जो भी बस मिलता वही नहीं है। और जलते हुए कागज़ पर जो लिखा हुआ बचा है, जलते हुए कागज़ पर जो लिखा हुआ बचा है, लगता है ऐसा मैं कागज़ वही हूँ, मालूम नहीं अब पड़ता मैं हूँ भी या नहीं हूँ, मैं हूँ भी या नहीं हूँ। एक कविता अपनी किताब से। तो किसान आंदोलन तो अभी चल रहा है, परिस्थिति तो 70 सालों से ऐसी ही है कि मेरी गठीली लौह निर्मित उंगलियों की ऐंठन, मेरी गठीली लौह निर्मित उंगलियों की ऐंठन, मेरी पसलियों में दम तोड़ते श्वास ग्रह, मेरे पेट की सूखी अंतड़ियों की भूख और सुर्ख गले की प्यास पा लेना चाहती है उसे क्षण को, नहीं उसे क्षण के क्षणिक हिस्से के अंश की अनुभूति जिसमें जीवन डूब जाता है मौत के साए में। किंतु मैं करता इंतज़ार सूर्य की अगली किरण का, क्योंकि मैं किसान हूँ। मेरी कुंठा जैसे ठंड में फटे स्वेटर में उलझी हुई ऊन, उसकी शिराओं में उलझी हुई पसीने की बूंदें, बूंदों में उलझी हुई दिन भर की थकान, जिन्हें पाला है गेहूं की बालियों की तरह, जिसे भरा है आप सब की थालियों की तरह, जिसमें भर दी है प्यास, भर दिया है स्पंदन, सारे गीत सारा क्रंदन। तभी सूरज तो डूब जाता है, किंतु मेरी कुंठा करती है इंतज़ार, अनवरत खलियानों की मेड़ों पर रात के टूटे तारों को गिनती हुई, क्योंकि मैं किसान हूँ, क्योंकि मैं किसान हूँ। सीमा पर लहू नहीं, सीमा पर लहू नहीं, खेतों में पसीना बहाता हूँ, सबके पेट भरता हूँ, खुद भूखा सो जाता हूँ।
सीमा पर लहू नहीं, खेतों में पसीना बहाता हूँ, सबके पेट भरता हूँ, खुद भूखा सो जाता हूँ। मेरे सफ़ेद हो चुके होंठ, पीली पड़ चुकी आँखें, कंकाल हुआ देह कहता है ज़ोर ज़ोर से, कहता है ज़ोर ज़ोर से कि ज़िंदा रहो, क्योंकि बहुत से देहों में भरे हैं प्राण इसी कंकाल ने। और मेरी भूख हर क्षण के क्षणिक हिस्से में कहती है शून्य हो जाने को, और मेरी भूख हर क्षण के क्षणिक हिस्से में कहती है शून्य हो जाने को। लेकिन यही भूख बनती है सहारा उन लाखों करोड़ों भोजन पा चुके प्राणियों की। मैं व्याकुलता के साए में रोज़ मर जाता हूँ, रोज़ जी उठने के लिए, क्योंकि मैं किसान हूँ, क्योंकि मैं किसान हूँ। मेरा दुख मेरा शोक पंछियों से बर्बाद फसल नहीं, बल्कि मानवीय अमानवीय कारकों से जले मेरे खेत, नदी बांधों के टूटने से बहे मेरे खेत, जो अतिवृष्टि अनावृष्टि के साथ साथ झेलते सरकारी नीतियों को भी, और आती जाती सरकारें खेलती गंदा खेल मेरे स्वाभिमान के साथ। मेरे खेत मेरा ईश्वर मेरा खुदा, जिसकी तबाही भर मंजर देखती मेरी पीली पड़ चुकी आंखें, जो कुछ कर भी नहीं सकती क्योंकि वो सूख चुकी हैं उन तमाम नदियों की तरह। मैं ना हिंदू हूँ ना मुसलमान हूँ, मेरा धर्म सिर्फ किसान है, मेरा वेश चाहे जो भी हो, मेरा मजहब मेरे खेत मेरे खलिहान है। जल की बूंदों को तरसता हूँ, मैं रोज़ ही रोज़ा रखता हूँ, मेरे खुद का कोई वजन नहीं, कांधों पर दुनिया का बोझा रखता हूँ। इस महंगाई की दुनिया में अमिया सी सूखी डाली सा, ना जाने कब गिर जाऊँगा। इस महंगाई की दुनिया में अमिया सी सूखी डाली सा, ना जाने कब गिर जाऊंगा। कम कीमत की बात ही क्या, शहरीकरण के इस दौर में बिन कीमत के बिक जाऊंगा। और पैर के फूटे छाले, पंजों का सहनीय दर्द, चेहरे की धसी गालें, पसीना सा बहा रक्त नहीं देता दिखाई जब देखता हूँ किसी खिलखिलाते बच्चे की हंसी। उस हंसी में छिपा संगीत, भोजन पा चुका प्राणी, झमाझम होती बारिश, गेहूं की लहलहाती फसलें, मक्के का मुझसे बड़ा कद, और भी बहुतेरे अनाजों दालों फलियों का अंकुरण, क्योंकि मैं किसान हूँ। पूर्ण चंद्रमा यार वो डिमांड होती जाएंगी बहुत। वो बहुत छोटी सी कविता है, समय मैं बहुत उसमें सुना देता हूँ कि पूर्ण चंद्रमा निकला है देखो, अमावस वाली रात नहीं है। सपने सिसकी और यादों में झलक तुम्हारी ही दिखती है। प्रेम में डूबी कलम ये मेरी गीत तुम पर ही लिखती है। इसके शब्दों में तुमसे बाहर लिखी कोई भी बात नहीं है। पूर्ण चंद्रमा निकला है देखो, अमावस वाली रात नहीं है। आंखें जुल्फे और होठों पर से ध्यान हटाकर मैंने पाया एक धड़कन है उसके दिल में, जिसमें मेरी सांसों का है साया। उसके भीतर झांक लगाए, उससे बेहतर कोई सौगात नहीं है। पूर्ण चंद्रमा निकला है देखो, अमावस वाली रात नहीं है। और अंतिम बंद है इसका कि नौका दरिया और किनारा, क्या ये सिर्फ कुछ किस्से हैं? लहर समंदर और ये धारा उपमानों के ही तो हिस्से हैं। नौका दरिया और किनारा, क्या ये सिर्फ कुछ किस्से हैं? लहर समंदर और ये धारा उपमानों के ही तो हिस्से हैं। पर उसके एक आंसू के आगे लहर की कोई भी साथ नहीं है। पूर्ण चंद्रमा निकला है देखो, अमावस वाली रात नहीं है। तो ये कविता रचयिता का जो पिछला प्रोग्राम हुआ था, तो वहाँ जाके मुझे महसूस हुआ कि मेरे पास कुछ अब बचा ही नहीं है कि जिसको मैं सुना सकूं, क्योंकि जो कुछ अभी सुनाया है सुनाता आ रहा था। तो उसके बाद ये कविता लिखी गई थी, जब दोनों जेबें खाली हों, कोई आस नहीं कोई पास नहीं, कोई पास नहीं, लगे दोस्त भी अब कोई खास नहीं। एक कमरा और दीवारें चार, इसके इतर कुछ भी रास नहीं। कोई आस नहीं कोई पास नहीं, लगे दोस्त भी अब कोई खास नहीं। एक कमरा और दीवारें चार, इसके इतर कुछ भी रास नहीं। वक्त ने करवट बदली है, घड़ियां चंद चुरा ली हैं, हर लम्हा बोझिल है जब दोनों जेबें खाली हैं। आंखों में लाखों सपने हैं, सपनों में बस खुददारी है। आंखों में लाखों सपने हैं, सपनों में बस खुददारी है। सपनों से इतर जो दुनिया है
सिर से पांव तक उधारी है। और जिन आंखों को थी उम्मीदें वो चेहरे भी सवाली हैं। हर नज़र का कद अब ऊंचा है जब दोनों जेबें खाली हैं। चला था धूप में छाँव लिए कुछ लंबे लंबे पाँव लिए, और राह अलग थी पद चिन्हों से भर भर कर मैंने घाव लिए। चला था धूप में छाँव लिए कुछ लंबे लंबे पाँव लिए, राह अलग थी पद चिन्हों से भर भर कर मैंने घाव लिए। अब रोशन दिन भी कुछ यूं हैं जैसे रातें काली काली हैं। हर सूरज आंख दिखाता है जब दोनों जेबें खाली हैं। और उम्मीदों ने दामन छोड़ा है, एहसासों ने दोज़ख पाया है। पल जो सपनों में भी ओझल था वो सच में सम्मुख आया है। और सब कुछ बंजर है जो सपनों में हरियाली है। और टीस ही टीस बची मन में जब दोनों जेबें खाली हैं। अंतिम बंद है कि प्रेम भी जैसे जुर्म कर लिया, तारीखों पर तारीखें टलती हैं। इंतज़ार करती ये आंखें अब हर आंखों को खलती हैं। प्रेम भी जैसे जुर्म कर लिया, तारीखों पर तारीखें टलती हैं। इंतज़ार करती ये आंखें अब हर आंखों को खलती हैं। उम्मीदें सपने वो मेरे ही विश की प्याली है। उम्मीदें सपने वो मेरे ही विश की प्याली है। हर सांस अब जहरीली है जब दोनों जेबें खाली हैं। बहुत शुक्रिया।